सुबह का समुद्र किनारे का सुंदर क्या मैं नजारा। इन्हें पकड़ पाऊंगा? ट्राई करो, वो बहुत तेज हैं। वो बच्चे एक एक करके बहुत सारा मछली पकड़कर अपने टोकरी में भर रही है। खाने की खुशबू चारों ओर फैल रहा है। ये शाम बहुत खूबसूरत है। और ये मछली भी। बिल्कुल, सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा है। वाह, रात की नजारा वो एक अद्भुत सुंदर है।